फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे डीप फ्रीजर की वायरिंग। जैसे कि आप देख रहे हैं, डायग्राम मैंने बना के कंप्लीट कर लिया है। पहले हम न्यूट्रल को उठाएंगे रेड इंडिकेटर में, फिर ग्रीन इंडिकेटर में, फिर ओएलपी में, ओएलपी में से कॉमन में, कंप्रेसर के कॉमन में दे देंगे। देने के बाद फिर एक इसी में से इसको फैन मोटर को भी चाहिए न्यूट्रल इसको दे देंगे। फिर फेस को उठाएंगे, फेस को रेड इंडिकेटर में, इंडिकेटर के बाद फिर थर्मोस्टेट में देंगे। थर्मोस्टेट के बाद रिटर्न जो आउटपुट निकलेगा इसमें से फिर ग्रीन इंडिकेटर में देंगे। फिर उसके बाद फिर हम ओपन टाइप रिले में दे देंगे। ये चालू हो जाएगा। जैसे कि देख रहे हैं आप, ये इसका साइकिल डायग्राम है। इधर ये देख लीजिए, कंप्रेसर सक्शन लाइन से फेंकेगा, ऑपरेटर में जाएगा, ऑपरेटर में से कैपिलरी में से ये फिल्टर में चला जाएगा। फिल्टर में से चला जाने के बाद ये कंडेंसर कॉइल में जाएगा। कंडेंसर कॉइल में घुमा घुमा के ये गर्म कर देगा। गर्म करने के बाद फिर ये कंप्रेसर में वापस चलाएगा। इसी तरह इसका साइकिल डायग्राम होता है। ये दोबारा फिर देख लीजिए।